आज के टॉपिक में देखते हैं किस तरीके से स्क्वायर सीलिंग डिफ्यूज़र जो है अपन क्रिएट करते हैं फैमिली में। तो मैं एक फ़ोटो बता दूंगा, आपको आसानी हो जाएगी। ये देखें एग्जैक्टली इस तरीके से अपना स्क्वायर सीलिंग डिफ्यूज़र नज़र आता है। यहाँ पे अपने को देखें, यहाँ पे जो जो गैप्स आ रहे हैं यहाँ से अपना एक्चुअली एयर फ्लो होएगा यहाँ से। तो ये पूरे ब्लेड्स बोलिए या कुछ भी, एक स्ट्रिप बोलिए कुछ भी, तो ये यहाँ से अपना डक्ट ऊपर से कनेक्ट होगा, प्रीमियम बॉक्स रहेगा, वहाँ से एयर आके ये जो यहाँ पे जो ओपनिंग्स है यहाँ से आपको जो स्पेस में ये कूल एयर जो एंटर होगा। तो इसको फैमिली में देखिए किस तरीके से अपन क्रिएट करते हैं देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा। देखिए इस तरीके से हमने पूरा एक फैमिली क्रिएट किया है। यहाँ पे एक स्ट्रिप लगाया है, उसके बाद यहाँ ब्लेड्स भी बोलिए, स्ट्रिप भी बोलिए यहाँ से। तो पूरा ओपनिंग है, अपने यहाँ देख सकते हैं पूरा हेलो है अंदर पूरा इस तरीके से। और ऊपर से क्या करा हमने, यहाँ पे उसको लॉक भी डाला, यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब एग्जैक्टली जैसा अपने को कैटलॉग में नजर आता उसी तरह। और यहाँ पे हमने प्रीमियम बॉक्स भी मतलब फिक्स किया उसके साथ, और उसी के साथ में इसको डक्ट कनेक्टर भी हमने प्लेस किया। तो एक काम करता हूँ, उसको एक प्रोजेक्ट में रन करके बताऊँगा आपको मैं। अब इसको क्या करूँगा, मैं यहाँ से जाके लोड इनटू प्रोजेक्ट। अब यहाँ पे देखिए मैं इसको क्या कर, अब मैं इसको एक काम करूँगा, 3D में चले जाऊँगा, आपको नजर आ गया। एक है 3D में, यहाँ चले गया, इसको स्कोप बॉक्स ओके। अभी यहाँ पे आपको नज़र आ जाएगा। देखिए इस तरीके से हमारा जो है डिफ्यूज़र यहाँ पे। मैं इसको क्या करूँगा, देखिए सिंपल से यहाँ पे जाके राइट क्लिक करा तो ऑटोमेटिक अपने को ऑप्शन आ जाएगा डक्ट का। तो मैं यहाँ पे जाके फ्लेक्सिबल डक्ट बोल के इस तरह दे दूँगा। ये देखिए अपना फ्लेक्सिबल डक्ट यहाँ पे क्लियर हो गया। ये देखिए इस तरीके से अपना फ्लेक्सिबल डक्ट रन हो गया। तो मतलब एक ऑप्शन अपन वहीं पे डक्ट कनेक्टर पे लगा दिया। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने पूरा डिफ्यूज़र एग्जैक्टली अपन बनाया, और उसका प्रीमियम बॉक्स और उसका डक्ट कनेक्टर। तो ये सेम प्रैक्टिकल में देखते हैं किस तरीके से हमने फैमिली को क्रिएट किया है। तो चलिए शुरू करते हैं।